दोस्तों ये लड़की मजे से एक वीडियो देख रही होती है जिसमें दिखाया जा रहा होता है कि टूटे हुए फोन में कोलगेट को लगा दें तो मोबाइल एकदम नए जैसे हो जाता है। मेरी तरह ये लड़की को भी इस वायरल वीडियो पर जरा भी यकीन नहीं होता और ये लड़की जल्दी से अपने पति के फोन को लेकर उसे जमीन में पटक देती है। तभी इसका पति काफी गुस्सा हो जाता है। फिर ये लड़की उसे वीडियो को दिखाने लगती है, तभी उसका पति खुश हो जाता है और दोनों मिलकर जल्दी से टूटे हुए फोन में कोलगेट को लगाने लगते हैं। पर क्या सच में वीडियो में दिखाएं अनुसार होगा? उसे देखने से पहले आप लोग दूध और शराब में से किसको पीना पसंद करोगे? दूध को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। याद रहे ये काम सिर्फ वही करेगा जो दूध को पसंद करता है। कोई शराब पीने वाला बेवड़ा नहीं। कृपया बेवड़े इस वीडियो से दूरी बनाए रखें। ये तो नहीं हुआ यार, मतलब कि